हेलो नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल विद्या जोन पर। आज एक बहुत शानदार वाली न्यूज़ आपको बताने वाला हूँ, न्यूज़ सुनाने वाला हूँ। और राजस्थान हाईकोर्ट एलडीसी का जिनका सिलेक्शन हो चुका है रिटन एग्ज़ाम में, उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण खबर है। तो चलिए बात करते हैं इस खबर की बिना किसी देरी के। अगर आप वीडियो मेंस की तैयारी कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और टेलीग्राम पर जुड़ जाइए। मैं आपके लिए मॉडल पेपर सीरीज स्टार्ट कर चुका हूँ, तो उसका फ़ायदा ज़रूर उठाइए, फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो टेलीग्राम पर ज़रूर जुड़ जाइए। तो अब बात करते हैं अपन आज के जो सूचना है उसके बारे में। तो सूचना ये है आपके सामने, राजस्थान हाईकोर्ट की वेबसाइट ऑफिशियल वेबसाइट है। और ऑफिशियल वेबसाइट पर यहाँ पर एक ऑप्शन है लेटेस्ट अपडेट का। मैं इस पर क्लिक करता हूँ और जैसे ही मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर मेरे सामने ये न्यूज़ वाला सेक्शन है वो ओपन हो जाता है। आपको भी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा बहुत ही अच्छी तरीके से। तो इसमें देखिए न्यूज़ वाले सेक्शन में जाते हैं। पहला ही ऑप्शन आपके यहाँ पर 27/5/2022 का है और इसमें लिखा हुआ है रिगार्डिंग डिक्लेरेशन ऑफ द डेट एंड प्लेस फॉर कंप्यूटर टेस्ट स्पीड एंड एफिशिएंसी टेस्ट फॉर रिक्रूटमेंट और टू द पोस्ट ऑफ बला बला बला, यानी कि क्लर्क सेकंड जो ग्रेड सेकंड 2020 है वो, उसके लिए नोटिस है। नोटिस क्या है इसकी बात करते हैं। खुल जा, ये देखो नोटिस आपके सामने है। नोटिस खुल चुका है और ये नोटिस आपके देख लीजिए 27/5/2022 यानी कि आज ही का है। और इसमें जो कुछ भी लिखा हुआ है उसका सार इतना सा है कि आपके जो एलडीसी और जो लीगल सर्विस अथॉरिटीज है, जो भी आपके रिक्रूटमेंट थी एलडीसी की, उसमें जो पास हुए हों उनके लिए कंप्यूटर टेस्ट जो है वो आपके 5/7/2022 से 7/7/2022 के बीच आयोजित किया जाएगा। जयपुर में ये आयोजित किया जाएगा। ये आपके लिए महत्वपूर्ण चीज़ है। क्या है कि जो आपके कंप्यूटर का टाइपिंग और एफिशिएंसी टेस्ट है वो आपके 5 जुलाई, 7 का मतलब जुलाई होता है ना, 5 जुलाई 2022 से 7 जुलाई 2022 के बीच जयपुर में होगा। ये एग्ज़ाम जो टाइपिंग वाला है, तो ये आपको नोट कर लेना और अच्छी तरीके से अब टाइपिंग में जुट जाना। फाइनल शेड्यूल एंड एडमिट कार्ड ऑफ द कैंडिडेट्स प्रोविजनली क्वालिफाइड फॉर कंप्यूटर टेस्ट शैल बी अपलोडेड सून, यानी कि इनके कहने का मतलब है कि इनके लिए प्रवेश पत्र है और विस्तृत शेड्यूल है और फाइनल जो भी शेड्यूल बनेगा वो आपके वेबसाइट पर बहुत जल्दी ही अपलोड कर दिया जाएगा। और आप विजिट करते रहें राजस्थान हाईकोर्ट की ऑफिशियल वेबसाइट को। तो ये थी सूचना। लग जाओ टाइपिंग में। 5/7 से 7/7/2022 के बीच जयपुर में टाइपिंग टेस्ट और एफिशिएंसी टेस्ट आपके आयोजित होने वाला है। चलिए, जानकारी पूरी आपको समझ में आ गई होगी। अगर जानकारी अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। इसी प्रकार की चीज़ें मैं आपके लिए लाता रहूँगा। थैंक यू वेरी मच।